हेलो एवरीवन, वेलकम बैक टू माय चैनल RRB NTPC। और हम कर रहे हैं आज से चैप्टर 5 इकोलॉजी एंड एनवायरनमेंट का चैप्टर, जहां पर हम कंप्लीट 80 क्वेश्चंस कवर करेंगे। और ये प्रीवियस ईयर बेस्ड क्वेश्चंस हैं, बहुत इंपॉर्टेंट हैं फ्रॉम योर एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू। आई होप यू विल लाइक दिस वीडियो एंड डोंट फॉरगेट टू सब्सक्राइब माई चैनल। और इसी तरीके से मैं बहुत सारे टॉपिक्स को कवर करने वाली हूँ आपके एग्ज़ाम से पहले। So go through all the previous year paper of RRB NTPC static GK and the other subject videos which I have uploaded. So let's start without wasting time. First question, which of the following statement is correct? ये RRB Group D 2022 का क्वेश्चन है। ओके, इज करेक्ट। यहाँ पे जो स्टेटमेंट्स दिए हैं उसमें से तो अगर हम पहला देखें, बायोडिग्रेडेबल सब्सटेंसेस परसिस्ट फॉर अ लॉन्ग टाइम इन एनवायरनमेंट, ये स्टेटमेंट है। Next statement is saying non-biodegradable substances cannot be decomposed by physical process like heat and pressure. C है non-biodegradable substance help the various members of the ecosystem. And D है enzymes, bacteria or other saprophytes act on biodegradable substances and decompose them. तो दिए हुए ऑप्शंस में ऑप्शन बी जो है वो करेक्ट है, ना कि ऑप्शन ए। ठीक है, option B is the correct option here. It is saying that non-biodegradable substances cannot be decomposed. जी हाँ, इसी की वजह से इसका नाम नॉन बायोडिग्रेडेबल है, क्योंकि ये डिकम्पोज नहीं हो सकता बाय फिजिकल प्रोसेस लाइक हीट एंड प्रेशर। तो ये स्टेटमेंट यहाँ पर सही है। एंड वी नो दैट बैक्टीरिया और अदर सैप्रोफाइट्स ब्रेक डाउन और डिकम्पोज डेड ऑर्गेनिजम्स, animal waste and plant litter to obtain nutrients by the action of enzymes. ठीक है, तो ये हो गया हमारा ये क्वेश्चन। और डिकम्पोजिशन ऑकर्स बाय एंजाइम्स, बैक्टीरिया और अदर सैप्रोफाइट्स। ठीक है, तो इफ़ यू हैव रेड थ्रू लाइक इट इज़ इकोलॉजी एंड एनवायरनमेंट, सो दिए हुए स्टेटमेंट में अगर आप सारे स्टेटमेंट से अवेयर हैं तो आप इजीली इस तरह के क्वेश्चन को कर सकते हैं। ठीक है, एक इजी वे में मैं बायोडिग्रेडेबल और नॉन बायोडिग्रेडेबल का डिफरेंस बता देती हूँ, सो दैट यू कैन ईजिली जस्ट रिमेंबर दिस। ओके, ईजिली रिमेंबर दिस पार्ट। दोनों के बीच का एक लाइट डिफरेंस समझ लेंगे। ठीक है, सपोज बायोडिग्रेडेबल सब्सटेंस है एंड नॉन बायोडिग्रेडेबल सब्सटेंस है, you can note it down. In biodegradable substances, the substances decomposes naturally in the environment. ठीक है, यहाँ पे जो डिकम्पोजिशन होता है वो नेचुरली होता है, मीन्स बाय द प्रोसेस ऑफ हीट एंड प्रेशर। ठीक है, नेक्स्ट यहाँ पे नॉन बायोडिग्रेडेबल है, मीन्स दैट कैन नॉट बी डिकम्पोज बाय द फिजिकल प्रोसेस। तो आपको बस इतना याद रखना है, नॉट डिकम्पोज्ड, डिकम्पोज ही नहीं होता। नेक्स्ट, बायोडिग्रेडेबल सब्सटेंसेस जो हैं वो सेफ़ हैं हमारे एनवायरनमेंट के लिए। ठीक है, हमारे एनवायरनमेंट के लिए सेफ़ है, बट नॉन बायोडिग्रेडेबल सब्सटेंसेस आर हार्मफुल। ठीक है, ये बहुत हार्मफुल है। बायोडिग्रेडेबल सब्सटेंस जो है दैट परसिस्ट फॉर अ स्मॉल पीरियड ऑफ टाइम इंटरवल इन द एनवायरनमेंट, ये स्मॉल पीरियड ऑफ टाइम के लिए परसिस्ट करते हैं। बट जो नॉन बायोडिग्रेडेबल है, क्योंकि वो डिकम्पोज नहीं होते, सो दे परसिस्ट फॉर अ लॉन्ग पीरियड ऑफ टाइम इन द एनवायरनमेंट। ठीक है, लॉन्ग पीरियड ऑफ टाइम इन द एनवायरनमेंट। बायोडिग्रेडेबल के कुछ एग्जाम्पल्स जैसे ह्यूमन फीसेस, मैन्योर, sludge from the sewage treatment plants, waste that come from slaughterhouses, animals, plants. Okay, ये सब हमारे बायोडिग्रेडेबल सब्सटेंस में आते हैं। एंड व्हेन वी टॉक अबाउट नॉन बायोडिग्रेडेबल, ग्लास, प्लास्टिक, मेटल्स, पेस्टिसाइड्स। ठीक है, इस तरह के एग्जाम्पल्स नॉन बायोडिग्रेडेबल में आते हैं। ओके, नाउ लेट्स मूव टू नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 2। विच ऑफ द फॉलोइंग इज अ वाइल्ड लाइफ सेंचुरी? इन चारों नामों में से हमें बताना है। ये 2022 का क्वेश्चन है। वाइल्ड लाइफ सेंचुरी, तो याद रखेंगे ऑप्शन सी, मानस वाइल्ड लाइफ सेंचुरी। इट इज़ अ नेशनल पार्क, अ प्रोजेक्ट टाइगर रिजर्व। याद रखेंगे ये एक प्रोजेक्ट टाइगर रिजर्व। ओके, प्रोजेक्ट टाइगर रिजर्व, एन एलिफेंट रिजर्व एंड अ बायोस्फीयर रिजर्व। ये भी याद रखना है, प्रोजेक्ट टाइगर रिजर्व, एलिफेंट रिजर्व एंड अ बायोस्फीयर रिजर्व इन असम। ये भी याद रखेंगे कि ये असम में है। तो दिए हुए ऑप्शन में मानस
वाइल्ड लाइफ सेंचुरी इज द करेक्ट आंसर. क्वेश्चन 3. सरिस्का नेशनल पार्क इज लोकेटेड इन. सरिस्का, ये एनटीपीसी 2021 का क्वेश्चन है. सरिस्का नेशनल पार्क कहाँ पर है? तो याद रखेंगे द आंसर इज, बिफोर मूविंग फॉरवर्ड जस्ट अ मिनट, क्वेश्चन 2 में मैंने सिर्फ इसके बारे में बताया. लेट मी जस्ट डिस्कस समथिंग एल्स. जैसे कि हमने मानस के बारे में पढ़ा, दैट इट इज अ वाइल्ड लाइफ सेंचुरी नेशनल पार्क, ओके, a project tiger reserve and an elephant reserve and a biosphere reserve in Assam. कहाँ पे है ये? असम में है. नेक्स्ट वी हैव रेड अबाउट सुंदरबन. सुंदरबन नेशनल पार्क इज लोकेटेड इन वेस्ट बंगाल. याद रखेंगे, ठीक है. एंड व्हाट अबाउट नीलगिरी? नीलगिरी आर सिचुएटेड इन तमिलनाडु. ये भी याद रखेंगे. एंड व्हाट अबाउट पचमरी? पचमरी इज अ हिल स्टेशन इन होशंगाबाद डिस्ट्रिक्ट ऑफ मध्य प्रदेश. ये एमपी में है. बाकी जो ऑप्शंस दिए हुए हैं दे आर डिफरेंट वेज. मीन्स हमसे पूछा गया है वाइल्ड लाइफ सेंचुरी, तो वाइल्ड लाइफ सेंचुरी सिर्फ यहाँ पे ये है ऑप्शन सी. बाकी जो ऑप्शंस दिए हुए हैं जैसे पचमरी, दैट इज़ अ हिल स्टेशन, ओके, इन मध्य प्रदेश होशंगाबाद डिस्ट्रिक्ट में. पचमरी वाइडली नोन एज क्वीन ऑफ सतपुरा, ठीक है, इसको क्वीन ऑफ सतपुरा भी कहते हैं. यू कैन कीप ऑन राइटिंग दीज इंफॉर्मेशंस. नेक्स्ट इज सुंदरबन नेशनल पार्क विच इज़ इन वेस्ट बंगाल. ये नेशनल पार्क है, ठीक है, इट्स अ नेशनल पार्क. नेक्स्ट इज नीलगिरी. नीलगिरी इज सिचुएटेड इन तमिलनाडु. डोडा बेटा इज द हाईएस्ट पीक ऑफ द नीलगिरी हिल्स. ये हिल्स की बात हो रही है, इट्स लोकेटेड इन तमिलनाडु. तो ये भी इंफॉर्मेशन आप कलेक्टिवली याद रखेंगे, ओके. नेक्स्ट क्वेश्चन 3 पे अब आते हैं. सरिस्का नेशनल पार्क इज लोकेटेड इन. अभी हमने लास्ट एक नेशनल पार्क पढ़ा सुंदरबन विच वॉज लोकेटेड इन वेस्ट बंगाल. उसी तरीके से अब हमारे पास सरिस्का नेशनल पार्क इज लोकेटेड इन. क्वेश्चन है तो याद रखेंगे द आंसर इज राजस्थान, ऑप्शन सी, ठीक है. इट इज लोकेटेड इन राजस्थान. नेक्स्ट क्वेश्चन पे आएंगे. क्वेश्चन 4. वेट. Dash are subset of air pollution that refers to the tiny particles substandard everywhere in our atmosphere. किसकी बात हो रही है? That are the subset of air pollution. So the answer is aerosols. ठीक है, aerosols are a subset of air pollution that refers to the tiny particles substandard everywhere in our atmosphere. Aerosolution is basically aerosols को हम अगर break down करें तो it will be like aero and this sols is here solution. ठीक है, इस तरीके से याद रखेंगे. नेक्स्ट क्वेश्चन 5. नॉर्मल एवरेज थिकनेस ऑफ स्ट्रेटोस्फेरिक जोन लेयर अक्रॉस द ग्लोब इज. नॉर्मल एवरेज थिकनेस ऑफ स्ट्रेटोस्फेरिक जोन ओजोन लेयर. द आंसर इज 300 DU. ओके, DU इज व्हाट? डॉप्सन यूनिट. ओके, डॉप्सन यूनिट, ये याद रखेंगे. Normal average thickness of stratospheric ozone layer across the globe is around 300 DU. And the Dobson unit is the most common unit for measuring ozone concentration. इस unit का हम use करते हैं ozone concentration को measure करने के लिए, ठीक है. 300 Dobson unit और a layer that is 3 millimeter thick, ये कह सकते हैं 300 Dobson unit या फिर 3 millimeter thick. Next, question 6. Ramsar कन्वेंशन इज रिलेटेड टू विच ऑफ द फॉलोइंग. ये जो 4 ऑप्शन है उसमें रामसर कन्वेंशन किससे रिलेटेड है? सो यू नीड टू रिमेंबर द आंसर इज वेटलैंड्स. ठीक है, रामसर कन्वेंशन इज एन इंटरनेशनल ट्रीटी फॉर द कंजर्वेशन एंड सस्टेनेबल यूटिलाइजेशन ऑफ वेटलैंड्स, रिकॉग्नाइजिंग द फंडामेंटल इकोलॉजिकल फंक्शन ऑफ वेटलैंड्स. So the answer of the question is here option B, wetland. रामसर कन्वेंशन जो है वो वेटलैंड से रिलेटेड है, ठीक है. देयर आर 80 रामसर वेटलैंड साइट्स इन इंडिया. इंडिया में टोटल 80 वेटलैंड साइट्स हैं, ठीक है. और उसमें से सुंदरबन वेटलैंड इज द लार्जेस्ट रामसर साइट ऑफ इंडिया. ये भी याद रखेंगे, जो सुंदरबंस वेटलैंड है दैट इज द लार्जेस्ट रामसर साइट.
बाकी आपको इतना याद रखना है कि देयर आर 80 रामसर वेट साइट्स इन इंडिया। क्वेश्चन 7 पे आएंगे। विच वॉज इंडियाज फर्स्ट नेशनल पार्क? फर्स्ट नेशनल पार्क, अभी हमने सुंदरबन नेशनल पार्क पढ़ा, फिर हमारे पास क्वेश्चन था रिलेटेड टू सरिस्का नेशनल पार्क। अब हमसे पूछा जा रहा है दैट फर्स्ट नेशनल पार्क, बहुत अच्छा क्वेश्चन है जो याद रखेंगे, दैट इज जिम कॉर्बेट नेशनल पार्क। Jim Corbett National Park, which is the oldest national park in India and was established in 1936. ये भी याद रखेंगे, 1936 as Hele National Park to protect the endangered Bengal tiger. Endangered Bengal tiger को बचाने के लिए बना था. It is located in the Nainital district of Uttarakhand. Okay? And was named after Jim Corbett. Jim Corbett के नाम पे ये रखा गया. So it is Jim Corbett National Park. It is in Uttarakhand. क्वेश्चन 8 पे आएंगे। रिसाइकलिंग इज वन ऑफ द बेस्ट मेथड टू डिक्रीज द अमाउंट ऑफ वेस्ट जनरेटेड। सम ऑफ इट्स बेनिफिट्स आर गिवन बिलो, विच ऑफ द फॉलोइंग इज नॉट एन एडवांटेज ऑफ रिसाइकलिंग। इन चारों में से रिसाइकलिंग की एडवांटेज नहीं है। रिसाइकलिंग इज वन ऑफ द बेस्ट मेथड टू डिक्रीज द अमाउंट ऑफ वेस्ट जनरेटेड, तो नहीं एडवांटेज है यहाँ पे बोल रहा है। तो यहाँ पे दिया हुआ है दैट इट रिड्यूसेस वेस्ट सेंट टू लैंडफिल्स। Recycling is one of the best method to decrease the amount of waste generated. Some of the benefits are given below. तो क्या क्या benefits हैं, advantages देखेंगे हम। That it reduces waste sent to landfills, correct, ये सही है। It is economic benefit as it is of economic benefit as it creates job, correct. Then it says it prevents pollution, it is also correct. It is expensive and uses energy, ये यहाँ पे गलत ऑप्शन है, because it saves energy by reducing the need for the production of new products. ये सेव करता है एनर्जी को, ना कि यूज करता है, ठीक है। It doesn't uses it, it saves the energy. So ऑप्शन 3 ऑप्शन सही है, ये ऑप्शन गलत है क्योंकि हमसे नॉट पूछा था, तो दिस इज नॉट द एडवांटेज। क्लियर। क्वेश्चन 9 पे आएंगे। Which government organization is the principal regulator of all the players operating in the Indian securities market? Principal regulator of all the players operating in the Indian securities market? So the answer is SEBI. Okay, Securities and Exchange Board of India. Securities and Exchange Board of India is a statutory body and a market regulator which controls the securities market in India. तो याद रखना है ये, ठीक है। सेबी के बारे में और भी इंफॉर्मेशन याद रखेंगे। सेबी इज रन बाय इट्स बोर्ड ऑफ मेंबर्स। द बोर्ड कंसिस्ट ऑफ चेयरमैन एंड सेवरल अदर होल टाइम एंड पार्ट टाइम मेंबर्स। चेयरमैन इज नॉमिनेटेड बाय यूएन गवर्नमेंट, ठीक है। ये कब फाउंड हुआ था? 1992। हेडक्वार्टर कहाँ है? मुंबई में। हेडक्वार्टर इज इन मुंबई, ठीक है। नेक्स्ट, उसी तरीके से और भी जो ऑप्शंस हैं उसके बारे में भी हम कुछ पढ़ सकते हैं। जैसे सेबी मैंने बताया इस्टेब्लिश्ड हुआ 1992 12 अप्रैल एंड इट इज़ इन मुंबई, ठीक है। इसके जो एजेंसी एग्जीक्यूटिव हैं वो अजय त्यागी हैं, चेयरपर्सन। उसी तरीके से आरबीआई की अगर हम बात करें, इट हैज़ बीन फाउंडेड ऑन 1 अप्रैल 1935 इन कोलकाता, बट इट्स हेडक्वार्टर इज़ इन मुंबई। ओके, इसका हेडक्वार्टर कहाँ है? मुंबई में है। और इसके गवर्नर कौन है? शक्तिकांत दास। नेक्स्ट, इफ यू सी IRDAI, ये फाउंड हुआ था 1999 में, हेडक्वार्टर हैदराबाद में। और नाबार्ड, ये फाउंड हुआ था 12 जुलाई 1982 एंड इट्स हेडक्वार्टर इज इन मुंबई, ठीक है। नेक्स्ट, क्वेश्चन नंबर 10 पे आएंगे। जिम कॉर्बेट नेशनल पार्क इज लोकेटेड इन, ठीक है। जिम कॉर्बेट नेशनल पार्क कहाँ पे लोकेटेड है? इजी क्वेश्चन, अभी हमने इसके बारे में डिस्कस किया। द आंसर इज उत्तराखंड, ओके। नेक्स्ट, क्वेश्चन नंबर 11। द एशियाटिक लायन पॉपुलेशन लार्जली रिसाइड्स इन द प्रोटेक्टेड पार्क एरिया ऑफ, कहाँ पर है ये? दैट इज गिर नेशनल पार्क, ठीक है। एशियाटिक लायंस आर स्लाइटली स्मॉलर देन अफ्रीकन लायंस। So at present, Asiatic lions are naturally found in India only in Gir National Park and Wildlife Sanctuary. गिर नेशनल पार्क एंड वाइल्ड लाइफ सेंचुरी में ही सिर्फ हमें
एशियाटिक लायन देखने को मिलेंगे, बिकॉज अफ्रीकन लायंस आर मोर देन दैट. ओके, नेक्स्ट मीन्स देयर आर ओनली अराउंड 600 एशियाटिक लायन लेफ्ट इन द वाइल्ड लिविंग इन इंडियन स्टेट ऑफ गुजरात, वेस्टर्न इंडिया. ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन. Question 12. Which of the following classes of chemicals can damage the ozone layer? ठीक है, कौन सी classes of chemical damage करती है ozone layer को? The answer is chlorofluorocarbon. Chlorofluorocarbons are the chemicals that can damage the ozone layer. ठीक है, इसको CFCS भी कहते हैं. They are also known as CFCS, और CFCS को हम फेरॉन्स भी कहते हैं. सॉरी, फ्रियॉन्स. FREONS, फ्रियॉन्स. नेक्स्ट क्वेश्चन 13 पे आएंगे. The science that deals with the relationship of various organisms with their environment is known as. Science that deals with the relationship of various organisms, बहुत सारे organisms के relation को हम बताते हैं, with their environment is known as ecology. ठीक है, याद रखेंगे ये. This was firstly coined by the German biologist Ernst Haeckel in 1866. ठीक है, जिन्होंने कॉम्प्रिहेंसिव साइंस ऑफ द रिलेशनशिप ऑफ द ऑर्गेनिज्म टू द एनवायरनमेंट बताया है. तो हम बस इसको डिफाइन करेंगे. इकोलॉजी इज द साइंस ट्रीटिंग द रेसिप्रोकल रिलेशंस ऑफ द ऑर्गेनिजम्स एंड द एक्सटर्नल वर्ल्ड. डॉक्टर रामदेव मिश्रा इज नोन एज द फादर ऑफ इकोलॉजी इन इंडिया. इंडिया में फादर ऑफ इकोलॉजी हम कहते हैं डॉक्टर रामदेव मिश्रा को. ये भी याद रखना है. नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 14. द डिब्रू Sakhowa, Nameri, Orang नेशनल पार्क आर ऑल फाउंड इन विच स्टेट्स. ये जो नाम दिए हुए हैं ये सारे नेशनल पार्क्स कहाँ फाउंड होते हैं? सो द आंसर इज असम. ठीक है, ऑप्शन बी असम याद रखेंगे. डिब्रू सेखोवा, नमेरी और ओरंग नेशनल पार्क आर फाउंड इन असम. ठीक है, जो डिब्रू सेखोवा है दैट इज अ बायोस्फीयर रिजर्व फाउंड इन 1979. ये 1997 सॉरी. ठीक है, ये एक बायोस्फीयर रिजर्व है नोन फॉर रेयर वाइट विंग्ड वुड डक्स एज वेल एज फेरल हॉर्सेस. उसी तरीके से नेमेरी जो है, नेमेरी इज अ नेशनल पार्क नोन फॉर बीइंग अ बर्ड वॉचर्स पैराडाइज. बर्ड वॉचर पैराडाइज के लिए जाने जाते हैं. एंड देन वी हैव दिस Orang National Park. Okay. Next question. 15. What does WCCB stand for in the context of environment and forest? WCCB. The answer is Wildlife Crime Control Bureau. Wildlife Crime Control Bureau. ठीक है, that is a statutory multidisciplinary body created to combat organized wildlife crimes in the country. इसलिए बनाया गया था. And you just need to remember this. It has 5 regional offices at Delhi, Kolkata, Mumbai, Chennai and Jabalpur, and 3 sub-regional offices at Guwahati, Amritsar and Cochin. Full form याद रखेंगे WCCB, Wildlife Crime Control Bureau. Question 16. What is Siberian ibex? That is what? So according to the question, that is a large and heavily built goats. Siberian ibex is a large and heavily built goats. ठीक है, it is also known as Altai ibex और Gobi ibex. ये भी याद रखेंगे इसको, Altai ibex और गोबी आइबेक्स भी कहते हैं. ठीक है, एंड व्हाट अबाउट कैपरा सिबेरिका? ये इसका साइंटिफिक नेम है. दे आर मोस्टली फाउंड इन सेंट्रल एशिया. नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 17. अ ग्रीन हाउस गैस इज अ गैसियस मिक्सचर कैपेबल ऑफ. ग्रीन हाउस गैस जो गैसियस मिक्सचर है कैपेबल होता है ऑफ more visible radiation than infrared. ऑप्शन डी. ठीक है,
greenhouse gas is a mixture of gases that are neither visible and nor capable of infrared radiation. ठीक है, so they are neither visible, sorry, option D, गलत मार्क हो गया, option D, neither visible nor infrared radiation. A greenhouse gas is a gaseous mixture capable of neither visible nor infrared radiation. ये याद रखेंगे. Next, question number 18. In which of the following ways, so today we have to complete up to question 20. So let's see. Question 18. In which of the following ways does acid rain affect plant? Acid rain affects plant. So the answer is, when the quantity of acid in the raining water is more than the average, then such is called acid rain. ठीक है? So what we can say out of the options, if we see, it is saying in which way of the following ways does acid rain affect plant. किस तरीके से plant को affect करता है? So by nourishing the nutrients from the soil, by balancing the nutrients in the soil, by limiting nutrients in the soil, or by increasing the nutrients from the soil. So basically it is a acid rain. So the bad effects of acid rain will be what? How it is going to affect the plants? We can say that that if acid rain is harmful to agriculture, trees, plants, as it dissolves and washes away nutrients needed for the growth. So it limits the nutrients from the soil. Okay, it affects the plant by limiting the nutrients from the soil. Next, question 19. Which of the following gases not a major greenhouse gas, not a major greenhouse gas that causes climate change? That is carbon monoxide. ठीक है, carbon monoxide is not a major greenhouse gas. Carbon monoxide is a toxic to animals that use hemoglobin as an oxygen carrier. ठीक है, a greenhouse gas is a gas that absorbs and emits radiant energy within the thermal infrared range. तो यहाँ पे याद रखेंगे not major greenhouse gas, so that is a carbon monoxide. Next, question 20, the last question for today. The first instrument for routine monitoring of total ozone was developed by? The answer is, the first instrument, ओजोन से related question है. The answer is Gordon M.B. Dobson. Gordon M.B. Dobson. ठीक है. Fourth option, the instrument for routine monitoring of total ozone was developed by, किसने develop किया था? Gordon M.B. Dobson. अभी हमने Dobson पढ़ा है, DOBSON. That Dobson unit is the most basic measure unit in ozone research, and one Dobson unit is defined to be 0.01 mm thickness, ठीक है, at standard temperature and pressure. So with this I am completing this video. Don't forget to like, share and subscribe. And मेरे सब्सक्राइबर्स कुछ नंबर पे आगे रुक जाते हैं एंड एक दो करके बढ़ते हैं. सो आई जस्ट वांट support from you all. So keep supporting and I'll keep uploading the informative videos for you all. Thank you so much.